अरे यार ये मुक्का किसने मारा मुझे? अरे अरे किसकी हिम्मत है जो मुझे मार रहा है? आज मैं उसे छोड़ूंगी नहीं बे, देखता हूँ। अरे अरे भाई ये हम लोग का मुक्का है, आप टेंशन मत लो, आपके लिए नहीं है भाई, इधर आ जाओ आ जाओ। अरे अरे किसने मारा चिंकी को मुक्का? आज मैं देखती हूँ, उसे छोड़ूंगी नहीं, इसको पहले पढ़ लेती हूँ फिर बताती हूँ। अरे ये तीनों मोटे कहाँ जा रहे हैं? कहाँ आ रहे हो तुम लोग? यहाँ बच्चे की जगह है, यहाँ पे मत जाओ तुम लोग। अरे मोटी चुड़ैल तू लोग, हम लोग भाभी बनाने आए हैं, चल हम लोग पे भाभी बन जा तू। अरे भाई भाई वो देखो हथौड़ा गिर गया भाई, लगता है वो मार देगा भाई हम लोग को। भागो भागो यहाँ से भाई, भागो जल्दी निकलते हैं भाई, चलो चलो। दोस्तों इस हथौड़ा को लेने के लिए वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब करें।